हेलो भाई, जैसे कि देख सकते हैं BRB 4 अपना है। इसका क्या हुआ था, दोनों कंप्रेसर ख़राब हो गया था। एक देख सकते हैं दोनों कंप्रेसर डिसमेंटल कर दिया हूँ। अभी क्या करना है, नया कंप्रेसर मंगाया। जैसे देख सकते हैं कंप्रेसर उधर है, किधर है, जूना वाला है। तो नया कंप्रेसर मंगाया हूँ। जैसे कि देख सकते हैं, इधर दिखा सकता हूँ आपको, ये पेटी पैक दोनों है। देख सकते हैं कुछ ऐसे बॉक्स में आता है अपना कंप्रेसर। देख सकते हैं ऐसे पूरा पैक रहता है। इसको इधर से निकाला जाता है, देख सकते हैं। अपना कंप्रेसर कुछ ऐसे पैक होके आता है। अपना दोनों कंप्रेसर ख़राब हो गया था, इसको अभी फिटिंग करने का है। और क्या प्रोसेस रहता है भाई, और किसी कोई दिक्कत है तो कमेंट करें। ठीक है भाई।